माननीय गुलाम नबी आजाद जी, माननीय डिप्टी चेयरमैन सर, एट द आउटसेट आई वुड लाइक, मैं दोनों भाषाओं में करूंगा क्योंकि पेशेंट भी दोनों किस्म के हैं। माय कलीग, सीनियर कलीग अंबिका सोनी जी आल्सो वांटेड टू स्पीक बिकॉज इन पंजाब द इंसिडेंट्स ऑफ कैंसर आर क्वाइट वेरी हाई एंड द पीपल यूज टू गो फ्रॉम पंजाब इन ट्रेन्स एंड बसेस टू नेबरिंग स्टेट्स एंड राजस्थान, बट आई थॉट आई शुड स्पीक ऑन हर बिहाफ ऑल्सो एंड मे बी वुड बी एबल टू थ्रो सम लाइट ऑन दिस इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट विच इज़ क्लोज टू माई हार्ट। दीज आर टू थ्री areas wherein as a health minister I tried my best to do something, and my colleague health minister is there now, had he been there for full 5 years, now he has come back, he was there for a few months, and I'm sure that under his leadership the health ministry will achieve new heights. But these were 3-4 diseases which are the killer diseases: cancer, kidney, then heart transplant and liver transplant, which is why as health minister the first thing besides other things I did, that is very difficult for the poor people to have that much amount of money to go for the treatment of these things. So for the first time, I am sure this scheme is still continuing there, that Honorable Health Minister, I would like to ask. So I had made a health minister scheme, 20 lakh rupees per patient for BPL, for cancer, for heart operation, maximum up to 20 lakh, and kidney operation and liver transplant. In first year, the outflow of the money was few hundred crores and few thousand patients. But they had to produce the BPL original, of course, which we used to return. And then from next or third year, second year, I brought it to 10 lakhs. So till I left ministry, it was 10 lakhs per patient, and I think as many as 10,000 patients were benefited for these diseases. So you can imagine that how concerned I was about these diseases. So non-communicable diseases which are not contagious, which cannot spread from one person to another person, I think this is one of the most important area which we touched during UPA second and also the first. The second UPA part, I was the health minister. And in order to prevent the control for NCDs, the basic thing is the control, not the treatment. That comes the last. The control. So in order to prevent and control major non-communicable diseases, a national program for prevention of control, cancer, diabetes, cardiovascular diseases, and stroke was launched in 11th five-year plan during the second half of 2010, with a focus on prevention and control of important NCDs through health promotion, early diagnosis, which is most important factor to control the cancer, is the early diagnosis, and treatment and referral, strengthening of infrastructure and human resource development. It was implemented in 100 to begin with. I'm talking about the 11th five-year plan. To begin with, in 100 backward in inaccessible districts across 21 states during 2010 to 2012.
initial phase of the program has helped in identifying the bottlenecks in the implementations and the requirements for successful implementation. Now comes the initiative under 12th Dollar. That is 13th, 14th, while still the UPA government was there. And that program was supposed to cover 640 districts in the country, which I would like to draw the attention of Honorable Health Minister, would like to know what has happened in those 640 districts during the 12th five-year plan, for which we laid the foundation. And we did not only lay the foundation, but we also got the sanction program in the Planning Commission by coincidence. Beside Health Minister, I was there, are three or four cabinet ministers who are supposed to be the permanent members of the Planning Commission, and I was the non-economic minister in the Health Minister, and that helped me in sanctioning a lot of health-related programs for our country, and one of the programs which I will come later on was for the cancer. So from 13-14, the program has been subsumed in National Health Mission, and now it will run under Program Implementation Plan, PIP. So what has happened? How many district hospitals? Ab main pehle phase ki baat karta hun. Jo pehla phase tha, wo tha early diagnosis. Sabse zyada important hai early diagnosis. सबसे ज्यादा हम पेशेंट देख रहे हैं जो मरते हैं वो थर्ड फोर्थ फेज. फर्स्ट फेज में जो पहला स्टेज है, अगर उसमें ये डिटेक्शन हो जाएगा तो पेशेंट बच जाएगा. सर मैं खुद सफर हुआ हूं, मेरे फादर का थर्ड और फोर्थ स्टेज में पता चला और वो डायग्नोसिस और डेथ के बीच में सिर्फ 20 दिन रहे. मेरे फादर इन लॉ का भी थर्ड स्टेज में हुआ, वो भी कुछ महीने रहे, लेकिन लकली मेरे लाइफ पार्टनर का फर्स्ट स्टेज में हुआ और कुदरती वो पहला ऑपरेशन से ही बच गई. तो मैंने तीनों अपने घर में ये देखे हैं स्टेजेस, और मैं कह सकता हूँ कि फर्स्ट स्टेज इज द सेफेस्ट स्टेज. वो फर्स्ट स्टेज कैसे पता चलेगा? मुझे सौभाग्य हुआ यूएन असेंबली में जो हेल्थ के लिए हुई, NCDs के लिए भी और डायबिटीज और दूसरी चीज़ों के लिए ऑन टू डिफरेंट ओकेजन्स. और WHO में पूरे 5 साल रहा, और 2 साल तो डिस्कशन WHO में जिनेवा में साइंटिस्ट दुनिया भर के बुलाए गए थे, और उसमें सिर्फ हेल्थ और हेल्थ में भी ये दो एरियाज पर बहुत काम हुआ, एक तो कैंसर और दूसरा डायबिटीज एंड हाइपरटेंशन. मैं अपने सदस्य साथियों को MPs को डराना नहीं चाहता हूं, और हमारे हेल्थ मिनिस्टर भी नहीं डराएंगे, कि हमें जो बताया गया था दोनों जगह कि ये पूरी दुनिया में डायबिटीज हाइपरटेंशन एक मिलाकर और कैंसर पूरी दुनिया में तेजी से बढ़ रहा, और 2025 से लेकर 2030 तक ये ऐसे ऊपर जाएंगे कि दुनिया में सब बीमारियों का रूल करेगी ये तीन बीमारियां. मैं इस सदन में ये कह चुका हूं, नंबर नहीं बताया उन्होंने कि कितने पर तीन में या चार में कौन होगा, उससे डर जाएंगे हमारे देश के लोग, लेकिन ये इतना जरूर बताना चाहता हूं कि बहुत भयानक परिस्थिति उन दोनों इन दोनों बीमारियों के लिए बताई गई है, और अभी वो स्टेज आने वाली है 2025 और 30 तक की. और उसने कहा, उन्होंने कहा है कि ये दुनिया में आएगी, लेकिन दुनिया में सबसे ज्यादा इंपैक्ट इन डिजीज का इंडिया में होगा, हिंदुस्तान में. और हिंदुस्तान में क्यों होगा? लाइफ स्टाइल और इंफ्रास्ट्रक्चर, डॉक्टर्स की कमी, ह्यूमन रिसोर्स की कमी, निग्लेजेंस टुवर्ड्स हेल्थ. यूरोपियन कंट्रीज में हर आदमी हेल्थ चेकअप कराता है,
यहाँ हेल्थ चेकअप कराता है जब वेंटिलेटर जाने के लिए तैयार, उस वक्त क्या हेल्थ चेकअप होगा? तो इसलिए ये बहुत भयानक बीमारी है। अब आप कहेंगे कि इसके लिए क्या किया आपने? एक तो ये मैंने कहा कि हमने हर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में शुरू में 100 बेड के लिए 100 डिस्ट्रिक्टों में, और बाद में जो मैंने बताया कि 12th प्लान में पूरे देश में था कि कुछ बेड थे जहां चेकअप होगा उनके लिए पहले दिन हमने 5-5 करोड़ सबको दिए थे हर इन डिस्ट्रिक्ट्स को, और कीमोथेरेपी के लिए 100 लोगों को एक डिस्ट्रिक्ट में एट द रेट ऑफ 1 लाख रुपी दिया था डिस्ट्रिक्ट को कि वहां उनका कीमोथेरेपी भी हर डिस्ट्रिक्ट पे हो। मैं माननीय मंत्री जी से चाहूंगा कि वो प्रोग्राम कहां पहुंचा। फिर दूसरी सबसे बड़ी विलंबना थी कि 70 साल हमारे एक ही हॉस्पिटल था, टाटा हॉस्पिटल, और हमारे शिवसेना के साथी निकल गए। मैं उनको बहुत अच्छा बोले, लेकिन खाली करेक्ट करना चाहूँगा, टाटा प्राइवेट हॉस्पिटल नहीं है, टाटा 1962 से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हॉस्पिटल है। 1962 में पंडित जवाहरलाल नेहरू वहाँ गए थे, टाटा ने बुलाया था, उस वक्त उसकी कैपेसिटी 200 बेड थी, और वहाँ उन्होंने नेहरू जी को ये डोनेट किया, और नेहरू जी ने उसको अपने मंत्रालय में एटॉमिक एनर्जी में रखा, और तब से 62 से टाटा एटॉमिक एनर्जी अंडर द प्राइम मिनिस्टर रहता है, और एटॉमिक एनर्जी के चेयरमैन ही उसके चेयरमैन होते हैं, वही डायरेक्टर वगैरह सब अपॉइंट करते हैं। लेकिन उस वक्त 200 बेड था, आज तकरीबन 2,500-3,000 बेड था। तो हमने इनिशिएटिव ये लिया कि वो एटॉमिक एनर्जी के अंदर एक हॉस्पिटल था पूरे देश में, और चितरंजन हॉस्पिटल हेल्थ मिनिस्टर का एक ही कलकत्ता था। लेकिन हमने 12-13 में, उसके बाद जब मैं वर्ल्ड हेल्थ असेंबली और यूएन जनरल असेंबली से आया, तो मैंने प्लानिंग कमीशन में प्लीड किया, और 71 कैंसर हॉस्पिटल मंजूर कराए हेल्थ मिनिस्ट्री, और अपने वक्त में ही हम पैसे भी बांट लिए। उसमें एक नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट झज्जर में, मैं धन्यवाद करता हूं भूपेंद्र हुड्डा जी को कि उन्होंने मुझे फ्री 300 एकड़ जमीन दी सरकार की तरफ से, सेकंड मेडिकल इंस्टीट्यूट इसका जो है उसका फेज बनाने के लिए, जिसका हमने पहला फेज ओपीडी सिर्फ 3 महीनों में 90 कमरे बनाया था। तो उसके बाद उसमें पूरा जितना यहाँ का एम्स है इतना ही दूसरा फेज बनना था, मुझे खेद है कि वो 90 कमरे ओपीडी ही अभी तक रहा, वो सेकंड फेज नहीं बन पाया जो कि बनना था आगे, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट गिर गई। और उसी में से 50 एकड़ मैंने जो लिए उस 300 में से, तो एक नेशनल इंस्टीट्यूट एशिया का सबसे बड़ा कैंसर इंस्टीट्यूट, मच बिगर देन द टाटा, उसमें कमरे तो बहुत कम है, 750, लेकिन इक्विपमेंट और रिसर्च एशिया की सबसे पहली होगी। एशिया के लोग पूरे आएंगे रिसर्च के लिए, आधुनिक जो उसमें है तकरीबन मुझे उस वक्त याद है चाहे 2600 करोड़ का है, 2600 करोड़ का उसमें एक्सकलेशन भी होगी। तो झज्जर में माननीय मनमोहन सिंह जी को लेकर मैंने उसका फाउंडेशन स्टोन डाला था, और हमारा फाउंडेशन स्टोन होता था कि जब थोड़ा दीवारें बन जाएं तो फिर फाउंडेशन स्टोन होता था, ऐसा कहीं हमने डाला नहीं। और पूरी कैबिनेट और प्लानिंग कमीशन और हेल्थ मिनिस्ट्री से और ठेका कंट्रैक्ट देकर हमने, और मुझे शायद किसी ने मुझे बताया कि इलेक्शन के बीच में कहीं रात में माननीय प्रधानमंत्री जी ने उसका उद्घाटन किया, बहुत अच्छा किया, लेकिन मुझे उसमें माननीय प्रधानमंत्री जी के उद्घाटन पर आपत्ति नहीं है, लेकिन जिस तरह से कच्चे पक्के प्रोग्राम को ही हाफ बेक्ड हाफ डन प्रोग्राम का उद्घाटन करना चाहे, तो कैंसर इंस्टीट्यूट बड़ा महत्वपूर्ण है, एशिया का सबसे बड़ा है। तो मैं माननीय मंत्री जी से कहूँगा किसी वक्त हम सबको ले जाएँ और ज़रा दिखाएँ कि जो हमने आधुनिक एशिया के सबसे बड़े कैंसर इंस्टीट्यूट का आधारशिला रखी थी और मंजूर किया था, वो अब चलता है कि नहीं। ताकि उसके अलावा हमने
20 स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट मंजूर किए हमारे वक्त में भी, आइडेंटिफाई भी किए, दिए भी स्टेटों को। उसके लिए स्टेट हॉस्पिटल में वो स्टैंड अलोन थे 120 करोड़ पर हॉस्पिटल के लिए, उसमें भी सिर्फ मशीनरी और बाकी चीज़ के लिए थे, और 50 टर्शरी कैंसर इंस्टीट्यूट थे जो एक एक स्टेट में कुछ डिविजनल जहां ज़्यादा अफेक्ट थे। तो इस तरह से, और चितरंजन में जो एक था उसके लिए भी एक मंजूर किया था, उसको मिलाकर 71 हो गए एडिशनल चितरंजन इंस्टीट्यूट कलकत्ता नंबर 2, उसके लिए भी शायद 500 करोड़ का जगह हमने ली थी, दीवारें मैंने खुद दिलवाई थी, लेके मंजूर भी किया था। तो क्या वो चितरंजन इंस्टीट्यूट भी बना है? तो 71 कैंसर इंस्टीट्यूट्स, बड़े छोटे, नेशनल और टर्शरी की बुनियाद हमने रखी। मैं माननीय मंत्री जी से चाहूँगा कि उसमें क्या हुआ, इनमें हमने जो ध्यान दिया था, जो स्क्रीनिंग थी लोअर लेवल पे डिस्ट्रिक्ट्स की, उनकी थी ब्रेस्ट कैंसर की स्क्रीनिंग, ओरल कैंसर एंड सर्विकल कैंसर की इन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो करनी थी, जो मैंने बताया कि पहला प्लान था सब डिस्ट्रिक्ट का और फिर 640 का। मैं माननीय हेल्थ मिनिस्टर से वो भी जानना चाहता हूँ कि वहाँ कहाँ पहुँचे। जहाँ तक माननीय प्रधानमंत्री जी के अंडर जो एटॉमिक एनर्जी है टाटा का, मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को बधाई देता हूँ, मनमोहन सिंह जी को। जब मैंने उनका ध्यान आकर्षित कराया कि हम यहाँ हेल्थ मिनिस्ट्री में आपने पैसा हमें मदद दे रहे हैं, रिलीज करिए कुछ, ज़रा आप अपनी हेल्थ मिनिस्ट्री में भी अपने एटॉमिक एनर्जी, मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद। उन्होंने कहा कि जो जो आप बताएंगे करेंगे। तो एक तो टाटा को ही बहुत पैसा उन्होंने दिया, उसका और डबल किया, जिसका मैं मिनिस्ट्री बनने के बाद भी उन्होंने उद्घाटन मुझसे किया, मैं उनका धन्यवाद मानता हूँ। और फिर एटॉमिक एनर्जी के जरिए और 3-4 हॉस्पिटल लिए और जो कंप्लीट भी हो गए। आंध्रा में एक जो समंदर के किनारे है वो जगह मोस्ट नहीं विजयवाड़ा विशाखापट्टनम बहुत आधुनिक बना, और वो एटॉमिक एनर्जी के द्वारा बना, और माननीय प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ने की उसकी अनुमति दी और बन भी गया। कलकत्ता में भी एटॉमिक एनर्जी का बना, फिर प्रधानमंत्री जी की आकर्षित हमने पंजाब की द्वारा ध्यान दिया, एक मैंने बनवा, दो और बनवा दिए वहाँ, एक चंडीगढ़ के पास में और एक संगरूर में। तो ये एटॉमिक एनर्जी अंदर मनमोहन सिंह जी के भी 5 हॉस्पिटल्स का 4 का बिल्कुल नया ग्रीन फील्ड, और दूसरा टाटा बम्बई को भी ऑलमोस्ट डबल करने का किया। सर इसके साथ साथ ये इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा कदम था जो हमने जो देश में कैंसर फैल रहा है उसके लिए, और उसके साथ ह्यूमन रिसोर्स। खाली इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ अगर ह्यूमन रिसोर्स नहीं है, अब मैं पूरे ह्यूमन रिसोर्स पर बात नहीं करूँगा, आएगा इनका बिल अभी जब हेल्थ मिनिस्ट्री का, तो उस पर पूरे विस्तार से ह्यूमन रिसोर्स के बारे में मैं बता दूंगा। लेकिन कैंसर के बारे में इतना बताऊंगा कि यहाँ हमारे MBBS डॉक्टर ही कैंसर का भी इलाज करते थे, बहुत कम स्पेशलिस्ट थे जो पोस्ट ग्रेजुएट थे जो कैंसर में थे। कारण इसका था कि PG के नंबर बहुत कम था। सर PG के लिए एक प्रोफेसर के अंडर एक ही PG पढ़ सकता है, शायद बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं कि अगर हार्ट स्पेशलिस्ट है, पोस्ट ग्रेजुएशन करता है, तो उसका जो प्रोफेसर है जिसके अंडर वो पोस्ट ग्रेजुएशन करता है, तो वो एक ही को PG कराएगा, चाहे वो गायनी का हो, हार्ट का हो, किडनी का हो, या ऑन्कोलॉजी कैंसर का हो। तो ये देखते हुए कि इंफ्रास्ट्रक्चर हमने शुरू किया, इंफ्रास्ट्रक्चर इसी में नहीं किया, हेल्थ पर जब आएगी बारी इनके बिल पर तो मैं दूसरे हेल्थ की बात करूंगा। तो उसको देखते हुए 1956 के बाद उसमें कोई परिवर्तन नहीं लाया था, तो मैंने उसका एक्ट में बदलाव करके मैंने PG सीटें बढ़ाने के लिए, चाहे वो कार्डियोलॉजी हो, वो ऑन्कोलॉजिस्ट हो, या कोई हो, स्टूडेंट रेशियो उसको कहते थे मेडिकल लैंग्वेज में, स्टूडेंट रेशियो 1:1, दैट मींस 1 प्रोफेसर विल प्रोड्यूस ओनली 1 MD। सो आई चेंज दैट, 1
1:2 and 1:3. And 1:3 oncology related में भी किया, क्योंकि जिसकी सबसे ज्यादा हमें MDs की जरूरत थी, specialists की जरूरत थी, जो बीमारियां prevailing हैं सबसे ज्यादा और जिनमें कमी है हमारे specialists की, उसमें हमने जो student ratio की 1:3 की, तो वो हमने infrastructure एक side और दूसरा human resource दूसरी side, और अभी 7-8 साल से बहुत PG की जो सीटें हैं दुगनी और तिगनी हो गई, ताकि हमारा जो ह्यूमन रिसोर्स बढ़ गया है, तो मैं माननीय, और दवाइयां तो हिंदुस्तान में दुनिया में सबसे जेनरिक दवाइयां बहुत सस्ती हैं, वैसे ही दुनिया में अगर सबसे अच्छी दवाइयां और सस्ती, अगर हम स्पूरियस ड्रग्स को कंट्रोल कर पाएं, तो हमारी जैसी सस्ती दवाइयां दुनिया में नहीं हैं। हम तकरीबन दवाइयां 200 देशों में भी एक्सपोर्ट करते हैं और 211 या 12 देशों में हमारे वैक्सीन जाते हैं, तो इसमें तो हम दुनिया के मास्टर्स हैं। तो लेकिन हमारे जो कमी थी वो इंफ्रास्ट्रक्चर की थी और ह्यूमन रिसोर्स की थी, उसकी एक बहुत बड़ी बुनियाद हम अपने UPA गवर्नमेंट में रखे हैं। मैं माननीय मंत्री से जी से चाहना चाहूँगा कि वो कहाँ पहुँची, कंप्लीट कितनी हुई और कैसी चल रही हैं, क्योंकि वो अगर चलेंगी तो बहुत हद तक, मैं ये नहीं कह सकता कि वो काफ़ी है, मैं बिल्कुल ये नहीं कहता, तो लेकिन बहुत हद तक जो है कैंसर का इलाज है उसका हमारे लोगों को। एक और काम क्या था जिसका मैं ध्यान आकर्षित कराऊंगा माननीय हेल्थ मिनिस्ट्री से, मैं ये कह सकता हूं कि वो बंद हो गया प्रोग्राम। सर, मैंने जब ये बताया था कि NCDs के लिए हमने प्रोग्राम शुरू किया था, नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस, और जैसे मैंने उसमें कहा कि प्रिवेंशन एंड प्रिकॉशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इन नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस के लिए, तो आप कितना भी पोस्टर से आप नहीं प्रचार कर सकते। सर, एक स्कीम मैंने खुद कंसीव की और चलाई 2012 अप्रैल से, और तकरीबन 1.5 साल चली जब तक हमारी गवर्नमेंट रही, दिसंबर 2014 तक जब हमने गवर्नमेंट छोड़ी, वो नहीं 2014 तक, फिर उसके हमने नई गवर्नमेंट पर हमने छोड़ा कि वो उनकी सरकार आ रही है, लेकिन हमने अपने पूरे किया। ये अप्रैल, शायद 12 अप्रैल को मैंने शुरू की थी 2012 को, और दिसंबर 2014 तक चली तकरीबन 1.5 साल। सर, ये मेरे ख्याल में दुनिया की पहली स्कीम थी और शायद आखिरी स्कीम रह गई, क्योंकि आगे बढ़ी नहीं, कि इन नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस के लिए कैसे लोगों को मालूम पड़ेगा कि हार्ट के लिए क्या प्रिकॉशन लेना है, डायबिटीज़ के लिए क्या प्रिकॉशन लेना है, कैंसर के लिए क्या प्रिकॉशन लेना है। सर, मैंने दूरदर्शन और रेडियो के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, किसी प्राइवेट कंपनी के साथ नहीं किया, ताकि हेल्थ मिनिस्टर, सरकार का पैसा सरकार के पास ही चला जाए। 30 रीजनल टेलीविजन सेंटर हमने उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया और 29 रीजनल रेडियो स्टेशन के साथ कैंसर किया, ये कॉन्ट्रैक्ट किया, और हमने तकरीबन रेडियो के लिए 12,553 उन्हीं स्टेटों के स्पेशलिस्ट बुला के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, 12,553 रेडियो के लिए और 10,884 टेलीविजन के लिए स्पेशलिस्ट, और इसमें कार्डियोलॉजिस्ट थे, रेडियोलॉजिस्ट थे, हार्ट स्पेशलिस्ट थे, गाइनी स्पेशलिस्ट थी, और ये हफ्ते में 5 दिन प्रोग्राम शाम को होता था 1 घंटे का। और इस 1.5 साल में दूरदर्शन के 30 के 30 केंद्रों पे 13,380 प्रोग्राम हुए, 13,380 प्रोग्राम हुए, और रेडियो में 12,325 प्रोग्राम हुए, और इससे वो लोगों को बताते थे कि अर्ली डिटेक्शन क्या करना है इन बीमारियों के लिए, प्रिकॉशंस क्या लेने हैं, और नियरेस्ट हॉस्पिटल कहाँ है इन तमाम चीजों के लिए, चाहे कार्डियोलॉजी के लिए, कैंसर के लिए, या किडनी के लिए, या दूसरी चीजों के लिए। तो एक बहुत बड़े पैमाने पे ये प्रोग्राम था जो कि
अपनी अपनी भाषा में वहां सुनते थे, अगर महाराष्ट्र में है तो मराठी में, कर्नाटक में है तो कन्नड़ में, तमिलनाडु में तो तमिलनाडु के डॉक्टर अपनी भाषा में बोलते थे। तो ये कम्युनिकेशन का मेरे ख्याल में एक सबसे बड़ा प्रोग्राम है। मैं माननीय हेल्थ मिनिस्टर से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि ये प्रोग्राम अगर ये चालू करेंगे तो आपका पैसा बाहर नहीं जाएगा, दूरदर्शन रेडियो को जाएगा, हेल्थ मिनिस्ट्री का, और लेकिन को बहुत समाधान होगा लोगों का। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत धन्यवाद माननीय गुलाम नबी जी।